ये दोनों माँ बेटे बात करते जा रहे होते हैं। तभी एक लड़का को पानी बेचते देखकर आंटी बोलती है, बेटा तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम तो मुझसे ये कहकर गया था कि मेरे भाई की नौकरी लग गई, अब मैं काम नहीं करूंगा, लेकिन अब क्या कर रहा हो? तब लड़का कहता है, हाँ आंटी जी, मैंने जिस भाई को पढ़ा लिखा कर एक काबिल बनाया, लेकिन जब काबिल हो गया तो भाई ने मुझे घर से ही निकाल दिया। तब से मैं पानी को बेच रहा हूँ, तब से मैं पेट को पाल रहा हूँ। आंटी कहती है, तुम आज से ये काम नहीं करना, तुम मेरे घर चलो और मेरे घर पर रहना। तब लड़का कहता है, नहीं आंटी, आपका तो पहले से कर्ज ले रखा है और चुकाया भी नहीं, अब मैं और कर्ज नहीं ले सकता हूँ। फिर आंटी कहती है, कोई बात नहीं बेटा, तुम मेरे कंपनी में नौकरी करना। और आंटी उसे बुलाकर अपने घर लाती है। तब उसका भाई देखकर कहता है, ये तुम यहाँ क्या कर? आंटी क्या करती है, जिसे देखने से पहले गणेश जी का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर आंटी इसके भाई को कंपनी से निकाल देती है और कहती है, जो अपना भाई का ना हुआ वो क्या कंपनी के लोगों के साथ क्या करे।